الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه ما كان لنبي ان يكون له اسرى حتى يثخن في الارض تريدون عرض الدنيا والله يريد الاخره والله عزيز حكيم. ترجمہ: نبی کے ہاتھ میں قیدی نہیں چاہیں جب تک کہ ملک میں اچھی خون ریزی کی جنگ نہ ہو جائے. تم تو دنیا کے مال چاہتے ہو اور اللہ کا ارادہ آخرت کا ہے, اور اللہ زور آور باحکمت ہے. معزز حاضرین, آج کی تراویح میں تراویح, ویسے آج کل 9 تراویح ہو گئی ہماری, اور جز کے اعتبار سے 10 اجزاء ہو گئے الحمدللہ. یعنی قرآن کریم کا 1/3 ہم نے یہ 9 دن کی تراویح میں اللہ کے کرم سے پڑھ لیا اور سن لیا. اور یقیناً جو بھی تراویح قیام کرتے ہیں, امام سے سنتے ہیں, پڑھنے والے کے برابر انہیں بھی اجر ملے گا حدیث کے مطابق انشاءاللہ العزیز. میں نے جو آیت پڑھی وہ آیت سورۃ الانفال کی آیت نمبر 67 ہے. اس آیت کا پس منظر ہے, شان نزول ہے, یعنی یہ آیت ایک واقعے کے بعد نازل کی گئی. جنگ بدر ہوئی, اس میں ذکر ہے سورۃ الانفال میں بدر کا پورا واقعہ ذکر ہے. اسی طرح آپ آگے سورۃ التوبہ پڑھیں گے تو اس میں حنین کا اور کئی جنگوں کا ذکر ہے. تو اس جنگ میں مسلمانوں کو اللہ نے فتح و کامیابی عطا کی. سن 2 ہجری میں ہوئی جنگ ہے, رمضان کے مہینے میں, اور تقریباً مسلمان کامیاب ہو گئے, فتح مل گئی, کامیابی مل گئی, اور 70 قیدی کافروں کے مسلمانوں کے ہاتھ آئے, اور کچھ روایت میں ہے 72 قیدی, یعنی 72 تھے, دونوں کو قتل کر دیا گیا کیونکہ یہ بہت زیادہ شر پسند تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف. اس میں سے ایک آدمی شعلہ انگیز تقریریں کرتا تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بھڑکاتا تھا لوگوں کو. تو بہرحال مدینہ آنے سے پہلے ہی راستے میں ہی ان لوگوں کو قتل کر دیا کیونکہ بہت زیادہ سخت لوگ تھے یہ, ان کو چھوڑنا رحم کرنا مناسب نہیں تھا. بعض سیرت نگار ذکر کرتے ہیں. تو چلیے 70 قیدی آئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے مشورہ کیا کہ بھائی ان قیدیوں کے بارے میں کیا کیا جائے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ آپ کوئی بھی معاملہ جو معاشرے سے تعلق رکھتا ہے, جو جماعت سے تعلق رکھتا ہے, اس سلسلے میں آپ اپنے صحابہ سے مشورہ کرتے تھے, اور باقاعدہ طور پر ایک شورا کمیٹی ہوا کرتی تھی. کون سی کمیٹی؟ شورا کمیٹی, مطلب مشورے کے لیے, ڈسکس کے لیے ایک کمیٹی باقاعدہ طور پر چنی جاتی تھی. وہ کمیٹی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو بہت ہی دور اندیش صحابہ ہوتے تھے ان کو آپ ان کا انتخاب کر کے رکھے تھے. تو اس میں سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جب رائے گئی, کہا سب کو اڑا دو, بولے کیا بولے, سب کو قتل کر ڈالو, بولے ایک کو بھی مت بچاؤ. گھومتے ہوئے پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بات آئی, کہا سب کو قتل کر دو, ایک کو مت چھوڑو. تو بہرحال یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے واقعی بہت دور اندیش تھی کیونکہ حضرت یہ لوگوں کو جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معاف کر دیے, یا میں بتاؤں گا کیا ان لوگوں کے ساتھ, تو یہ لوگ آگے احد میں کافی مضر ثابت ہوئے, نقصان ثابت ہوئے. کس کے خلاف؟ مسلمانوں کے خلاف. تو اس اعتبار سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مشورہ ایک طرف سے واقعی مفید تھا. تو بہرحال قدر اللہ ما شاء, اللہ جو تقدیر میں رکھا ہے وہی ہوگا.
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला से पूछे तो हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला ने बड़ा ही आसान मशवरा दिया, कहा कि माफ़ करके छोड़ दिया जाए। तो फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदर के कैदियों के साथ तीन मामला किए, तीन तरह के लोगों के साथ, कुछों के साथ, कुछों से फिदिया लेकर, रकम लेकर, माल लेकर छोड़ दिया, कुछों को तालीम याफ्ता थे अपने मदीने के बच्चों को उनके ताबे कर दिया इल्म सीखने के लिए। तो अब इससे क्या मालूम होता है, काफिर से इल्म सीख सकते हैं। हमारे बच्चे स्कूल जाते हैं ना, स्कूल गए तो टीचर्स काफिर होते हैं, तो इल्म के लिए किसी के आगे भी झुक सकते हैं। इससे ये बात मालूम होती है कि इल्म के लिए हर किसी के आगे झुकना है सीखने के लिए। तीसरा जो है, कुछों को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बगैर फिदिये के रिहा कर दिया, ऐसे ही माफ कर दिया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अल्लाह ताला यहां पर यह जिक्र कर रहे हैं कि नबियों का मामला जो है कैदियों के साथ सख्त मामला नहीं होता है, बल्कि नरम वाला मामला होता है कैदियों के साथ, अगर आप इस्लाम का सही माने में मुताला करेंगे सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। खुसूसियत के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का अगर आप मुताला करेंगे तो जितने भी जंगें हुई उसमें काफिर कैदी बन करके आए। आप देखें, जैसे ही बदर हुई, बदर के बाद एक जंग हुई सन 5 हिजरी में बनू मुस्तलक जी, तकरीबन 100 से जायद मर्द और औरतें कैदी बनकर आए इसमें। उस लश्कर का सरदार हारिथ बिन ज़िरार, इनकी बेटी जुवेरिया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफर ही में इनसे निकाह कर लिया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह करने के बाद आप कईयों के अंडर में कैदी आ गए, मुसलमानों के अंडर में कैदी आ गए, कई कैदी आए। तो जैसे ही जुवेरा रजी अल्लाह अन्हा से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह किया, तमाम मुसलमानों ने ऐसे ही रिहा कर दिया ये कह करके कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ससुराली रिश्तेदार हैं। अल्लाहु अकबर, देखें क्या मामला हो रहा है इस्लाम का। वो लोग जानी दुश्मन, आपके जान के प्यासे आपकी जान के लिए ऐलान लगाए हैं मक्कतुल मुकर्रमा में, ऐसे लोग बदर में कैदी बन करके आए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे ही रिहा कर रहे हैं। और तो और, बदर के आप अहादीस को अगर पढ़ेंगे आप, बदर के कैदियों के साथ जो सलूक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में परेशान होकर उठ गया, आप बेचैन हो गए, घबरा गए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि क्या मामला है, कहा कि अब्बास, मेरे चचा अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब कैदी थे, अभी इस्लाम नहीं लाए थे, अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब को सख्ती से रस्सी बांध दिया गया है, शायद उन्हें तकलीफ हो रही है। अल्लाहु अकबर, फिर रस्सी जो है उनको और लूज की गई। कुछ रिवायत में यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना चादर उनको दिए, उनको तकलीफ थी, अपना चादर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिए। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बदर के कैदियों को मुसलमानों के हवाले कर रहे थे, एक पते की बहुत बड़ी बात बोल रहा हूं मैं आपको, एक बहुत बड़ी पते की बात है। देखें, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कैद खाना नहीं था, जेल नहीं थी, क्या नहीं थी, जेल नहीं थी। तो कैदी कहाँ कैद होकर रहते थे, मुसलमानों के घरों में बढ़ जाते थे, 2 कैदी उनके पास, 3 कैदी उनके घर में, 4 कैदी उनके घर में, 5 कैदी उनके घर में, उधर कुछ कैदी, वो घर में कुछ कैदी, कुछ मस्जिद नबवी से बांध दिए, बस। अल्लाहु अकबर, तारीख शाहिद है इस बात पर कि जितने भी कैदी, चाहे वो बदर ही नहीं, बाद में बनो मुस्तलक में हो, फतेह मक्का के बाद हो, हुनैन में हो, जितने भी कैदी कैद होकर मुसलमानों के घरों में आए, वो बाद में उन्होंने इस्लाम कबूल किया, इल्ला माशा, तकरीबन पूरों ने इस्लाम कबूल किया। क्या वजह थी, पहले के घर पता है आपको कैसे थे, अहदे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर कैसे थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर, हाथ उठाओ, छत लगता था, खजूर के पत्तियों की छत, किसकी छत,
खजूर के पत्तियों की छत सजदा करो, तो आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा हालत हैज में होती थी तो अपने पैर को सुकेड़ लेती थी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सजदा करने आते। तो सोचो, और ज़्यादा कुशादा नहीं था घर, उतना ही घर था, और वैसे ही थे तकरीबन सहाबा के घर, सहाबा के घर वैसे ही थे। अब सोचो वो कैदी छोटे छोटे घरों में गए, वो सहाबा के मामलात देखे, बीवियों के साथ, बच्चों के साथ मामलात, घरों में कुरान की आवाज़ें, कुरान की तिलावतें, घरों में नसीहतें, अल्लाह और उसके रसूल की सदाएं बुलंद हो रही हैं, ये अखलाक, ये किरदार, ये देख करके कैदी जो है इस्लाम कबूल कर लिए। अल्लाहू अकबर। आज हमारे घर एक से एक हैं, और जितनी घर की दीवार होती है उससे बड़ी टीवी लगी रहती है आजकल हमारे घर में। अल्लाहू अकबर। आजकल के ऐसे घरों से अगर कैदी आ जाए, काफिर पड़ोसियां जो है मुसलमान को पड़ोस बनाने से भागते, क्योंकि इनका किरदार, इनका रवैया, इनकी पाकी सफाई कुछ है ही नहीं इनके अंदर, भागते। मुसलमान आ रहा बोले तो इस एरिया में रहते ही नहीं, दूर भागते, बल्कि जो है अपने इलाकों में मुसलमान को जमाने के लिए तैयार नहीं होते। अल्लाहु अकबर, कितनी अजीब बात है। देखिए, तो बहरहाल मैं कह रहा था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला कैदियों के साथ, तो बनू मुस्तलक हुई, उसके बाद फिर हुदैबिया के बाद एक कोहे तनईम के पास तकरीबन 80 अफराद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल की गर्ज़ से आए थे। कोहे तनईम के पास ये 80 अफराद पकड़े गए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बगैर किसी फिदिया के उनको ऐसे ही आज़ाद कर दिया। 80 अफराद कत्ल की गर्ज़ से आए, आप बगैर किसी फिदिये के ऐसे ही मुआफ़ कर दिया। इसी तरह से आप देखें, ग़ज़वे हुनैन सन 8 हिजरी में फतेह मक्का के बाद हुई, ग़ज़वे हुनैन सबसे भारी जंग, उसका जिक्र आज कुरान करीम तरावी में हुआ। वयौम हुनैन इज़ अअजबतकुम कसरतकुम फलम तुग़नि अनकुम शैअन वज़ाक़त तरावीह में, तकरीबन सूरह तौबा में आई आयत। तो ग़ज़वे हुनैन में मुसलमानों को फतह मिली, कामयाबी मिली, कितने कैदी आए? 6000 कैदी, 24000 ऊंट, 40000 बकरियां, 4000 ऊकिया चांदी। क्या क्या आया? 6000 कैदी। अब पहले का दौर मालूम है ना, जो कैदी बनकर के आया वो गुलाम, पहले ऐसे ही था कुफ्र, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आकर ये गुलामी का सिस्टम खत्म करवाए, सवाब बता बता करके खत्म करवाए। 6000 कैदी, 24000 ऊंट, 40000 बकरे और 4000 ओकिया चांदी। 4000 ओकिया चांदी कितनी हो रही? तकरीबन 6 कुंटल किलो। एक कुंटल कितने किलो का होता है? मुझे नहीं मालूम है एग्जैक्ट, नहीं मालूम जी। 100 केजी का, तो समझो 600 किलो केजी, 600 किलो। अल्लाहु अकबर। इतना सब कुछ आया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बगैर किसी फिदिये के, बगैर किसी माल के सबको माफ कर दिया। अल्लाहु अकबर। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले अबू तालिब ख़ानदान थे, आपका ख़ानदान था, खूनी ख़ानदान था, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मैं आज आले बनू हाशिम को माफ़ कर रहा हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का माफ़ करना देख करके सहाबा इकराम जिस जिस के अंडर में भी जो माल आया, जो कैदी आए, सब एक से एक माफ़ करते गए, आज मैं माफ़ कर रहा हूँ, मैं माफ़ कर रहा हूँ, मैं, पूरे सहाबा इकराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमईन, अल्लाहु अकबर, सब के सबको माफ़ कर दिया। ये इस्लाम है और अहद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अगर आप दुनिया का तारीख का मुताला करेंगे, हिंदुस्तान का, दुनिया की जो आलमी जंगें हुई अगर उसको देखेंगे, देखिए कैसर किसरा, ये तकरीबन 1000 ईस्वी, तकरीबन 600 से लेकर के 1200 ईस्वी के दरमियान तक 400 साल तक जंगें चल रही थी। तो उसमें बल्गारिया पर कैसर व किसरा ने फतह किया, ये दुनिया की बात बोल रहा हूँ, बल्गारिया पर कैसर व किसरा ने फतह किया, तकरीबन 15000 कैदी उनके पास आए। क्या मामला किया मालूम? 15000 कैदियों के आंख निकाल लिए ये लोग सब, हर 99 लोगों के आंख निकालते और एक आदमी को ऐसे ही छोड़ देते, क्यों? घर ले जाने के लिए। 99 के आंख निकालते, एक आदमी को घर ले जाने के लिए छोड़ देते।
आप दुनिया की जंगों का अगर मुताला, अफगानिस्तान पर जैसे बम बरसाए गए अमेरिका ने कोई किसी एक मसले को लेकर के, कितने जाने आप देखते हैं कि आज भी जो है कितनी ज्यादतियां होती हैं कि कोई मुल्क किसी पर काबिज हो गया, किसी पर फतह हो गया, कितनी ज्यादती होगी। ये थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपका मामला कैदियों के साथ इतना संगीन था, इतना नर्म रवैया था, आप अफू दरगुजर करते थे, आप मुआफ़ करते थे। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे और मुसलमान थे। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला हम तमाम मुसलमानों के दिलों में नरमी, नरम रवैया इख्तियार करने की तौफीक अता फ़रमाए। अल्लाह हमारे इबादत कबूल फ़रमाए। अहद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से हासिल आमोज नसीहतें, इबरतें हासिल करने की अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फ़रमाए। हमारे इबादत, हमारे قيام ہمارے افطار و سحور کو اللہ تعالی قبول فرمائے آمین و آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین